नमस्कार दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे सेट्रिजिन टेबलेट, लीवोसेट्रिजिन टेबलेट, लीवोसेट्रिजिन एंड मोंटेलुकास टेबलेट। और इन सब में क्या डिफरेंस है, कौन सी टेबलेट का क्या यूज है और क्या साइड इफेक्ट है और इन सब टेबलेट का डोसेज क्या है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं, ये है डायो 1 टेबलेट, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यानी कि ये है सेट्रिजिन टेबलेट, प्लेन सेट्रिजिन। इसमें सेट्रिजिन 10 mg में डाला गया है और ये यूनिशन कंपनी बनाती है और इसकी प्राइस हम देखें तो 10 रुपये है। ठीक है, तो ये है डायो 1 टेबलेट, आप यहाँ पे देख सकते हैं 9 रुपये 52 पैसे है इसकी प्राइस। और ये डायो 1 टेबलेट और उसके जैसी दूसरी एक आती है, वो आपने देखी होगी शायद, ये है सेटजिन टेबलेट। इसमें भी सेम सेट्रिजिन कंटेंट ही डाला गया है और इसकी प्राइस हम देखें तो 17 रुपये है। ये GSK कंपनी मैन्युफैक्चर करती है सेटजिन टेबलेट, इसमें भी सेट्रिजिन 10 mg में डाला गया है। ठीक है, तो ये दोनों टेबलेट ही सेम है। तो ये जो सेटजिन टेबलेट है या फिर ये डायो 1 टेबलेट है, ये बेसिकली आपको एलर्जी में यूज़ होते हैं। स्किन एलर्जी होती है या फिर आपको पूरे शरीर में आपको खुजली आ रही है, रेसिस हो गए हैं, रेडनेस या इचिंग हो गई है, ठीक है, या फिर जिसे कहते हैं अर्टिकेरिया आपको हो गया है, सीरस जिसे बोलते हैं, उसमें आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर ये टेबलेट आप लेते हैं तो इसका डोज आपको सुबह और शाम दोनों टाइम एक एक गोली लेना है। ठीक है, तो ये डायो 1 टेबलेट है। अब हम दूसरा जानते हैं, वो है एल डायो 1 टेबलेट। ये ब्लू कलर के पैकिंग में आती है। ये भी यूनिशन कंपनी बनाती है और इसमें जो कंटेंट है वो है लीवोसेट्रिजिन। आप यहाँ पे देख सकते हैं लीवोसेट्रिजिन 5 mg में डाला गया है और इसकी प्राइस हम देखें तो 10 रुपये है 10 गोली के, तो काफ़ी सस्ती है। तो ये लीवोसेट्रिजिन का फ़ायदा ये है कि जो प्लेन सेट्रिजिन गोली है, जैसे कि ये डायो 1 है और सेटजिन टेबलेट है, उससे इसमें जो कंटेंट है वो हाफ होता है, यानी कि आप सेट्रिजिन 10 मिलीग्राम जितनी असर करती है उतना ही असर लीवोसेट्रिजिन 5 मिलीग्राम में होता है। तो इसका डोज लो हो जाता है, फिर भी उस पर इसका इफेक्ट सेम रहता है। तो सेट्रिजिन से ज़्यादा बेहतर है लीवोसेट्रिजिन टेबलेट। ठीक है, और ये भी डोज आपको सुबह शाम एक गोली लेना है अर्टिकेरिया में या फिर स्किन एलर्जी में। ठीक है, या फिर आपको सर्दी खांसी है एलर्जी की वजह से, या फिर आपको नाक में से पानी निकल रहा है, या फिर आपको आँखों में से पानी निकल रहा है, तो भी इसे यूज़ करते हैं। छींकें बहुत ज़्यादा आ रही है, इसमें भी ये लीवोसेट्रिजिन टेबलेट यूज़ होता है। ठीक है, तो ये लीवोसेट्रिजिन किस तरह से काम करता है? लीवोसेट्रिजिन बेसिकली एंटी एलर्जिक ड्रग है। वो हमारे बॉडी में हिस्टामिन केमिकल को प्रोडक्शन स्टॉप कर देता है। हिस्टामिन की वजह से ही हमें एलर्जी होती है, हमारे शरीर में खुजली आती है, रेसिस हो जाते हैं, अर्टिकेरिया होता है, या फिर छींकें आती है, नाक में से पानी निकलता है। ठीक है, तो ये हिस्टामिन का प्रोडक्शन स्टॉप कर देता है, उसकी वजह से हमें सिम्टोमेटिक रिलीफ हो जाती है। ठीक है, तो ये थी एल डायो 1 टेबलेट। अब दूसरी है, वो है एल डायो 1M टेबलेट। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें 2 मोलेक्यूल है, मोंटेलुकास्ट एंड लीवोसेट्रिजिन। ठीक है, तो लीवोसेट्रिजिन का तो हमने बताया कि एंटी एलर्जिक है, तो मोंटेलुकास्ट है वो क्या करता है, वो भी एंटी एलर्जिक ड्रग है। मोंटेलुकास्ट बेसिकली जिन लोगों का नाक बंद हो जाता है, स्किन जिनको सर्दी की एलर्जी की वजह से सर्दी होती है, उसमें नाक अगर बंद हो जाता है तो ये मोंटेलुकास्ट टेबलेट यूज़ होता है। तो ये मोंटेलुकास्ट हमारे बॉडी में ल्यूकोट्रिन नाम के केमिकल को स्टॉप करता है। ल्यूकोट्रिन केमिकल की वजह से हमारा नाक बंद हो जाता है, हमें सांस लेने में परेशानी होती है, हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है वो ब्लॉक हो जाता है, जिसकी वजह से हम सांस नहीं ले पा रहे ठीक से। ठीक है, तो उसको ये क्योंकि वो ल्यूकोट्रिन हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में रिलीज हो जाता है, तो ये मोंटेलुकास्ट है वो ल्यूकोट्रिन केमिकल को स्टॉप कर देता है, उसका प्रोडक्शन स्टॉप कर देता है, तो जिसकी वजह से हमारा बंद नाक है वो खुल जाता है और लीवोसेट्रिजिन की वजह से हमें छींके, नाक में से पानी निकलना या फिर आँख में से पानी निकलना, उसमें रिलीफ मिलती है। ठीक है, तो जिन लोगों को एलर्जी बहुत ज़्यादा रहती है तो उन लोगों के लिए एल डायो 1M टेबलेट बेस्ट है। और इसका डोज आपको दिन में एक बार, यानी आपको सोते समय सिर्फ रात को एक गोली ले लेना है। ठीक है, और अब हम इसके बात
करें तो लिवोसेट एम टेबलेट है, तो ये भी सेम ही है, जैसे एल्डायो 1 टेबलेट है वैसे ही लिवोसेट एम टेबलेट है। इसमें भी लिवोसेट्रिजिन मोंटेलुकास टेबलेट कंटेंट डाला गया है। तो ये है जो हिट्रो कंपनी बनाता है, ये इंटरनेशनल मतलब आपको पूरे इंडिया में लिवोसेट एम टेबलेट मिल जाएगा, जबकि एल्डायो 1 एम टेबलेट है वो यूनिशन कंपनी बनाता है। तो ये आपको सिर्फ गुजरात में ही मिलेगा और कहीं पे नहीं मिलेगा, ठीक है। अब इसकी प्राइस की बात करते हो, लिवो जो एल्डायो 1 एम टेबलेट है उसकी है 47 रुपीज़, जो काफ़ी सस्ती है। और जबकि हम लिवोसेट एम टेबलेट की बात करें तो इसकी प्राइस है 70 रुपीज़, तो ये थोड़ी सी महंगी है, ठीक है। लेकिन ये आपको ऑल इंडिया में मिल जाएगा केमिस्ट शॉप पे, ठीक है। और लास्ट वाला है वो है लिवोसेट एम कीड टेबलेट। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें भी मोंटेलुकास लिवोसेट्रिजिन डाला गया है, लेकिन ये कीड टेबलेट है, इसीलिए इसमें जो है कंटेंट वो बहुत ही कम डाले गए हैं बच्चों के यूज़ के लिए। तो जो 6 से 12 साल के बच्चे हो, उसको एलर्जी का प्रॉब्लम हो, तो आपको इसे लिवोसेट एम कीड टेबलेट दे सकते हैं, ठीक है। दिन में 1 गोली दे सकते हैं इसका डोज। तो दोस्तों अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इन सभी का क्या साइड इफ़ेक्ट है, तो ये जो लिवोसेट्रिजिन मॉलिक्यूल है वो क्या करता है, उसकी वजह से हमें नींद बहुत ज़्यादा आती है, स्लीपनेस बहुत ही ज़्यादा हो जाती है। तो उसकी वजह ये गोली लेने के बाद आपको 5 से 6 घंटे तक आपको ड्राइविंग नहीं करना है, या फिर आपको हेवी मशीनरी कोई ऑपरेट नहीं करनी है, क्योंकि उसमें उसकी वजह से आपको नींद आएगी तो एक्सीडेंट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और उसका दूसरा साइड इफेक्ट है, नोजिया हो सकता है, या फिर वॉमिटिंग हो सकता है, या फिर हेडेक, या ड्राइनेस इन अ माउथ, यानी कि आपका मुंह है वो सूखने लगता है। ये कुछ साइड इफेक्ट है लिवोसेट्रिजिन टेबलेट के, ठीक है। तो आपको ये गोली पीने के बाद ज़्यादा पानी पीना है ताकि आपका माउथ ड्राई ना हो, ठीक है। ये थोड़े से साइड इफ़ेक्ट है ये सभी गोली के। तो दोस्तों ये थी जानकारी हमारी डायो 1 टेबलेट, एल्डायो 1 टेबलेट, एल्डायो 1 एम टेबलेट, सेटजिन टेबलेट, लिवोसेट एम टेबलेट, ठीक है, लिवोसेट्रिजिन टेबलेट एंड सेट्रिजिन टेबलेट। तो ये अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।